स्पेस जो कि जमीन से खड़े होकर देखने में बिल्कुल खामोश और पीसफुल नजर आती है, लेकिन इसमें हर वक्त इतना कुछ हो रहा है कि इंसान की आंख और कान सुन नहीं सकता और इंसान की अकल दंग रह जाती है। नासा के भेजे गए प्रॉब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी आवाजें भी रिकॉर्ड की हैं जिसको सुनने के बाद इंसान इस सोच में मुब्तला हो जाता है कि स्पेस में क्या क्या हो रहा है। नासा को जैसे ही खबर मिली कि सारे प्लैनेट्स हर 175 ईयर्स में एक दफा एक सीधी लाइन में इंतहाई करीब आ जाते हैं, जिससे उनका आपस में फासला बहुत कम रह जाता है और वो 1977 के एंड में होने वाला है, तो नासा ने फौरन इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर दिया। आज से तकरीबन 44 साल पहले वॉयेजर 2 को 20 अगस्त 1977 को लॉन्च किया गया और ठीक 2 हफ्तों के बाद वॉयेजर 1 को भी 5 सितंबर 1977 को यूएसए की सरजमीन से लॉन्च किया गया। सफ़र से वापसी की इसकी कोई उम्मीद नहीं है। ये सफ़र तो सिर्फ 5 साल के लिए था, लेकिन 44 साल गुजरने के बाद भी वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2 अपने अपने सफ़र पर रवां दवां है और इस वक्त हमसे बहुत दूर खुला के अंधेरों में 35,000 माइल्स पर आवर की स्पीड पर तैरते जा रहे हैं और हमें हमारे सोलर सिस्टम और उसके सीक्रेट्स के बारे में ऐसी ऐसी मालूमात भेज रहे हैं जो कि इंसान देखकर दंग रह जाता है। और इसके इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन साइंसदानों को वॉयेजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े कर देने वाला था। जब इससे मिलने वाले कोड को डिकोड किया गया तो कुछ ऐसी आवाज़ें सुनने को मिली जिसने दुनिया के तमाम साइंसदानों को हैरत में मुब्तला कर दिया और सब ये जानने में सर पकड़ कर बैठ गए कि आखिर ये आवाज़ किस चीज़ की है। हमारी स्पेस में जितने भी प्लैनेट्स मौजूद हैं वो सब किसी न किसी शक्ल में कुछ ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पैदा करते हैं जिसकी वजह से आवाज़ पैदा होती है। चाहे वो सूरज हो, चाहे वो ज़मीन ही क्यों ना हो जिस पर आप चल रहे हो, ये वो आवाज़ें हैं जिसको सुन के इंसान इस हैरत में चला जाता है कि आखिर ये सब कुछ कैसे चल रहा है, आखिर ये सब कुछ कैसे हो रहा है और इसके पीछे कोई ना कोई कुदरत ज़रूर मौजूद है जो इन सब चीज़ों को चला रही है। अगर हम सबसे पहले अपने सोलर सिस्टम के सेंटर यानी कि सूरज की बात करें तो सूरज की आवाज़ कुछ ऐसी है। अगर हम सूरज से सिर्फ 35 मिलियन किलोमीटर दूर जाएं तो पहला सयारा जो मरकरी है और इसकी आवाज़ कुछ ऐसे है। और इसी तरह अगर हम सूरज से 67 मिलियन किलोमीटर दूर चले जाएं तो दूसरा प्लैनेट जो कि वीनस है जिसकी आवाज़ कुछ ऐसे है। और अगर हम सूरज से 93 मिलियन किलोमीटर दूर जाएं तो हमारी अर्थ, उसकी आवाज़ ऐसे है। अगर थोड़ा और दूर जाएं तो 142 मिलियन किलोमीटर दूर तक हमारे से मार्स की आवाज़ कुछ ऐसे है। और अगर थोड़ा और दूर जाएं तो जुपिटर 484 मिलियन किलोमीटर दूर है जिसकी आवाज़ कुछ ऐसे है।
और इससे भी थोड़ा दूर जाएं तो सैटर्न, जो कि 889 मिलियन किलोमीटर दूर है, इसकी आवाज़ कुछ ऐसे है। यूरेनस, नेपच्यूर और प्लूटो, जो कि हमारी ज़मीन से इंतहाई दूर हो जाते हैं, इनकी आवाज़ कुछ ऐसे हैं। स्पेस को जानने के लिए साइंसदानों ने जो प्रोब्स वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2 एक लंबे सफ़र पर रवाना किए हैं, वो अपने काम के दौरान कुछ ना कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन भेजते रहते हैं जो कि इंसान को हैरत में मुब्तला कर देती है। और इसी तरह की एक तस्वीर जो वॉयेजर 2 ने साइंसदानों को ज़मीन पर भेजी थी, वो देखकर इंसान इस हैरत में मुब्तला हो जाता है कि इसकी ज़मीन इस बड़ी स्पेस का कितना छोटा सा हिस्सा है। इसके बाद भी बहुत सारे न जाने कितने और सोलर सिस्टम हैं जिनको हम कभी एक्सप्लोर भी नहीं कर पाएंगे। अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए लाम टीवी को सब्सक्राइब करें।